नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। तो साथियों, कैसे हैं आप सब? अभी अभी जस्ट यूपी पुलिस द्वारा एक न्यूज़ आई है जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड द्वारा ये किस चीज़ की है, आइए हम आपको बता रहे हैं। पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2023 वाली जो है उस पर नोटिस एक आई है। कंप्यूटर टंकर परीक्षा के आयोजन की तिथि एवं प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की सूचना। ठीक है, तो साथियों अभी उस नोटिस में दिया हुआ, आइए हम आपको पढ़ के पूरी विस्तार से बताते हैं। लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस के उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक एवं निरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2023 की लिखित परीक्षा एवं अभिलेखा की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण में आर्य अभ्यर्थी की कंप्यूटर टंकर परीक्षा की कार्यवाही दिनांक 21 फरवरी 2026 एवं दिनांक 22 फरवरी 2026 को क्रमशः जनपद गौतम बुद्ध नगर, लखनऊ एवं प्रयागराज में प्रस्तावित की गई है। साथियों, अभ्यर्थी के कंप्यूटर टंकर परीक्षा से संबंधित प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं। यूपीपीआरबी आधिकारिक वेबसाइट यूपीपीआरबी से आप अपना जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं टंकर परीक्षा का। तो साथियों, यह सूचना अभ्यर्थी के सूचनार्थ प्रकाशित की जा रही है। उस अभ्यर्थियों से यह भी अपेक्षा की जाती है कि वे आगतन जानकारी के लिए यूपीपीआरबी की वेबसाइट पर विजिट करते रहें, वहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें टंकर परीक्षा के लिए। जय हिंद। ऐसी ही अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।